अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज बताने वाला हूँ कि आप सुजुकी लियाना की मिसिंग को किस तरह से चेक कर सकते हैं कि आपकी गाड़ी में मिसिंग है या नहीं है। जैसा कि अभी आप ये देख रहे हैं कि इंजन कितना शेकी हुआ है और अगर मैं इसको रेस दे रहा हूँ तो साउंड फील करें। ये देखें गाड़ी में मिसिंग है जो कि साफ पता लग रही है। अब वो मैंने मिसिंग क्यों है, वो मैंने ये कॉइल उतारी है। ये देखें, ये मैंने इसका ग्रिप उतारा है। अब मैं इसका ग्रिप जब लगाऊंगा तो ये देखें गाड़ी अपने प्रॉपर स्मूथ हो जाएगी। ज़रूरी नहीं है मिसिंग की वजह यही हो, लेकिन मिसिंग को देखें। अब मैं रेस दूंगा तो देखें गाड़ी एकदम बैठेगी नहीं। ये देखें गाड़ी वापस अपनी जान में आ गई है, गाड़ी स्मूथ हो गई है, स्टेबल हो गई है। अब इसमें मिसिंग की कई वजह हो सकती है, जैसे इतनी सारी तारें ये हैं, इतने सारे फ्यूज बॉक्सेस और रिलेज ये हैं, फ्यूल पंप की कमी हो सकती है। मिसिंग की बहुत बड़ी वजूहत हो सकती हैं, लेकिन आप इसको फ़िलहाल खुद से भी चेक कर सकते हैं। कहीं ग्रिप ना उतरा हो, ये वाला ग्रिप ना उतरा हो, तो फ्यूल सेंसर या फ्यूल इंजेक्टर का जो ग्रिप है वो ना उतरा हो, आप उसको